अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल उसका क्या बिगाड़े जो भक्त है महाकाल का। महाकाल के भक्तों पर विडंबना आ ही नहीं सकती, लेकिन इन दिनों सार्वजनिक प्रन्यास मंदिर श्री महाकालेश्वर ट्रस्ट की तानाशाही खुलेआम देखी जा रही है। भक्तों को भोली तक पहुंचने के लिए रोका जा रहा है। जलाभिषेक का महत्व तो आप सभी जानते ही होंगे। समुद्र मंथन से निकलने वाले विष को पीने के बाद उससे उत्पन्न होने वाले ताप को खत्म करने के लिए सभी देवी देवताओं ने महादेव का जलाभिषेक किया था। तब से ही सदियों पुरानी अभिषेक की परंपरा अनवरत जारी है। कोविड गाइडलाइंस के अंतर्गत देशभर के सभी देवालयों में प्रवेश और अभिषेक सोशल डिस्टेंसिंग के साथ शुरू हो गए थे, लेकिन उदयपुर की इस ट्रस्ट ने अपनी मनमानी जारी रखी। जब हजारों शिव भक्तों की पीड़ा एटीएन उदयपुर न्यूज तक पहुंची तो हमारी टीम ने अपनी जिम्मेदारी का पूरी शिद्दत से निर्वहन करते हुए न सिर्फ इस पूरे मसले को सबके सामने लाने का प्रयास किया, बल्कि ट्रस्ट को जलाभिषेक की आधुनिक व्यवस्था करने पर मजबूर भी कर दिया। लेकिन इस पूरे मामले में ट्रस्ट ने अपनी गलती स्वीकार करने के बजाय एटीएन उदयपुर न्यूज को ही नोटिस थमा दिया और कैमरे पर विरोध करने वाले शिव भक्तों को भी पार्टी बना दिया। एटीएन उदयपुर न्यूज हमेशा सच की आवाज बना है और आगे भी अपनी बुलंद आवाज जारी रखेगा। महाकाल के भक्तों को अगर आगे भी रोका गया तो एटीएन उदयपुर न्यूज फिर सबकी आवाज बनेगा और भोलेनाथ पर पहरा करने वाली ट्रस्ट के सामने सीना ताने खड़ा रहेगा। वैसे एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर ट्रस्ट ने सोशल मीडिया पर सच बोलने वालों को असामाजिक तत्व की उपाधि देते हुए उन पर कार्रवाई की बात कही थी और इस नोटिस से यह साफ हो गया है कि ट्रस्ट मीडिया और शिव भक्तों को असामाजिक तत्व कह रही है। एटीएन उदयपुर न्यूज सभी शहरवासियों और शिव उपासकों से अपील करता है कि महाकाल मंदिर के बाहर लगी फाटक को खुलवाने और कोविड नियमों के तहत मंदिर के गर्भगृह में जलाभिषेक की पुरानी परंपरा को सुचारू करवाने की मुहिम में आगे आए। हर महादेव, जय श्री शंकर भोलेनाथ। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। भोलेनाथ जी एक सुनो जी मेरे दीनानाथ जी। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। महादेवा तेरा डमरू डम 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 बजता जाए रे, सर से तेरे बहती गंगा काम मेरा हो।